हेलो दोस्त, जैसा कि आप देख सकते हैं हमारे हाथ में डाबर हनी कफ सिरप है जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से मिलकर बना है। इसमें हनी, तुलसी, मुलेठी आदि इंग्रेडिएंट मिले हुए हैं, जिसकी MRP 125 रुपीज़ पर सिरप है। ये हम बच्चों को दिन में 2 से 3 बार 5 ml दे सकते हैं एंड एडल्ट के लिए दिन में 3 से 4 बार 10 ml पर डे दे सकते हैं। थैंक यू दोस्तों।